नमस्कार दोस्तों, एम के इलेक्ट्रिकल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, ये इंटेक्स का होम थिएटर हमारे यहाँ रिपेयर के लिए आया है। दोस्तों, ये ओरिजिनल इंटेक्स है। दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बता दूं कि इसके एक सेक्शन में तो आवाज़ ठीक है, दूसरे में ख़राब है। ये देखो, आप देख सकते हैं इस सेक्शन में दोस्तों इसकी आवाज़ ख़राब है। अब दोस्तों हम ये देखते हैं कि हमारी कौन सा सेक्शन है, कौन सी आईसी है जो ख़राब है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, उसको टच करेंगे, हमिंग देंगे। ये देखो दोस्तों, हमारी ये वाली आईसी ख़राब है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये वाला सेक्शन है जिसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, आईसी निकाल के डालेंगे। आईसी निकाल के डालेंगे, अगर फिर भी हमारी आवाज़ ठीक नहीं होती है, फिर भी ख़राब आवाज़ आती है फटी हुई, तो दोस्तों उसके बाद में हम कंडेंसर या रेजिस्टेंस वगैरह वो देखेंगे। तो दोस्तों देखो, हम इस आईसी को निकाल रहे हैं। दोस्तों ये 2030 आईसी है। देखो मैंने आईसी को निकाला है 2030। देखो दोस्तों, दूसरी आईसी जो नंबर की दोस्तों इसमें निकलती है उसी नंबर की डालते हैं। दोस्तों 2030 नंबर निकला है इसमें, TDA 2030। तो दोस्तों 2030 ही हम इसमें लगाएंगे। और दोस्तों सोल्ड अच्छे से करना है हमें। ये देखो, मैं इसको इसमें लगा रहा हूँ। देखो मैंने इसमें सोल्ड किया दोस्तों, आईसी को लगाया है। दोस्तों मैं पहले भी कह चुका हूँ, सोल्डरिंग अच्छे से करनी है हमें, जिससे हमारी लूजिंग ना रहे। अगर दोस्तों लूजिंग रहती है तो हमारी आईसी वर्क नहीं करेगी। दोस्तों जो पल्स जाएंगी टांगों पर, वो पल्स नहीं जाएंगी तो ऑडियो भी अच्छी नहीं आएगी। दोस्तों ये देखो दोस्तों, मैं आपको अब चला कर दिखाऊंगा दोस्तों, उसके बाद ये देखेंगे कि इसकी ऑडियो ठीक हुई या नहीं हुई। दोस्तों अच्छे से समझना दोस्तों, और वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें दोस्तों, और बेल आइकन भी दबाएं। दोस्तों एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों, जिससे हमें प्रोत्साहन मिलेगा। अच्छी अच्छी और वीडियो हम आपको बना कर देंगे। ये देखो, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों, हमारी ऑडियो ठीक हुई या नहीं हुई, तो ये देखना है हमें। ये देखो, इसमें ठीक हो गई हमारी ऑडियो, और इसमें भी ठीक हो गई। दोस्तों एक सेक्शन में तो हमारी पहले से ही ठीक थी, इसमें तो, और इस वाले सेक्शन में हमें आईसी डाली है, ठीक हो गई। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।